तो हमको करने तो चाहिए ना रिपोर्ट कर इससे होने दो ऐसे मोबाइल से लेते हैं अच्छा कोई बात फॉर्म दे देने के लिए देने जा रहे पीछे ठीक है available on the App Store also, mobile application also, where you can easily get
with at least 3,000 plus courses, all the deep knowledge, whether the what will be the future scope, what will be the eligibility criteria, how will you get the top colleges, like the government colleges, right? Because there are categories of the colleges also, right? These categories of the college, central university, government university, state government university, private university, deemed universities, okay, then the private colleges, then the state government colleges. Okay, then how to choose the colleges? We will discuss about this all, because if anything is getting missed, might be possible you are paying a good amount to some colleges, but the things are not in the gap manner. Okay, so let's discuss. So my tag is the first app. You can go to your home and can download our application also and visit our website also. You can create your profile. It's very simple and it's friendly. And we are also trying. It's very hard to make it more user friendly and in the coming time, and you will not get only opportunity. There is no any kind of mediator, there is no kind any kind of agent. It's just like a B2B consent. We have a listed lot of colleges. We are also categorizing. You will get a clear information which colleges are our partner colleges. There is no mediator. You will get a good scholarships. You will get this quite good enough knowledge before getting the admissions, and you are going to directly interact with the colleges. No any kind of mediators at all. And you can also, if you want that, okay, fine. We want to get interact with the expert counselors, then you can contact us. Okay? So, means everyone can understand. How many of you can understand the Hindi language also? All of you or very few? All of you. Okay, fine. So, I will try something. In Hindi, we will talk about it. So, the thing is like that. First of all, what are the problems? Just like you put, some of you told me that you haven't decided your career yet, right? And have you ever imagined in the same classes, someone is standing, is scoring a good marks, some students are scoring average marks, and some students are like miss on the miss borderline. Okay, miss, why is happening? You are also following the daily routines, right? You are coming to the schools, not bunking the schools, right? You are attending the classes also. You are going to coaching institutes also. Everything you are doing, what the top students are doing, right? Where is the problem? Have you ever imagined? Because this is the real problem, and it's all come about. I am going to give you one formula. So the entire session is distributed into two sessions. One is behavior session and the second one is the career session. Okay, so where we will discuss about. So I am going to give you one formula. You can try for this in entire your life, and it will come, it will not only work in your professional life but your personal life also. Okay, so this come. For my startup, because our organization is 8 years old organization, okay, and in this while we have also seen the COVID, a lot of companies have been shut down, but we have given our best and we are here right now. Okay, so this is the best way thoughts, means you just imagine for a little bit, okay, whatever the thoughts are coming in your mind, it will get converted into actions automatically after some time, right? Whatever it is, even if it's about the friendships, playing or planning for something after the classes, it will automatically get converted into an action, right? And if you are repeatedly doing that, repeating those actions, it will directly get converted into habits, right? Then it will, those habits will bring some new character into you. You will be not those persons. Means what, whoever you were in state center, right now you are not, right? Then that will be changed. In the same way, and after that character, it will decide your destiny. So destiny is not decided by the stars, first of all, it's decided by yourself. Okay, and it's not about the thing that whoever means, it's about the studying so much hard. So it's about the making the entire thing the plan. It's about living in yourself, watching your weakness and the strength, because there is one fresh key.
Maruti I-100 can't beat the Ferrari, right, in actual race. But Maruti 800 can beat in a means Mohalla and the Mohalla road, you can say, or the market road. Even there, Riksha can beat the Ferrari car. Right? So it's all about where we are going first of all. I don't have an interest in engineering, but anyhow, I am going to prepare so much hard for the IT. Because my interest area is not like that. I'm not going to be, because those guys have already done so much far. Means you are a student, I mean sitting here. In the same way, in entire India, there are means more than 50 lakhs of school of the 12, only 10 plus 2. Every school has a toppers. Right? Lot of schools have means those students who have crossed 90%. Even if there is fight between the 99 and 98% like that. So these all are the things which you have to be very clear right now, because we have already means also done a lot of mistakes in our time. So on that day only I have decided that I will help the students in that way so they can be clear with their goals. So agar aaj aapko pata hoga ki aage chalkar kya karna hai, so you will prepare according to that one. Okay, jaise ki kisi ne isme bola ki mujhe footballer banna hai, kisi ne bola ki mujhe rap पे जाना है, मतलब जो कि नॉन एकेडमिक की चीज़ें हैं जो वो मैं बता रहा हूँ, किसी ने मुझे बोला कि बिजनेसमैन बनना है, तो इन सभी चीज़ों के लिए आपको फर्स्ट डे से उस इन्वायरमेंट में स्टडी करना पड़ेगा. और जिनको गोल डिसाइड नहीं है वो इसको सुन ले, नहीं तो आपका जो आने वाला लाइफ है बोलो तो अभी मैं लिख के दे देता हूँ वही होगा. बिकॉज इट्स ऑल द साइंस, इट्स नॉट एस्ट्रोलॉजी. ओके, आप अभी क्या कर रहे हो नहीं होगा, ये सब साइंस है, आपके हैबिट से ही तो ये बता तो दिया फॉर्मूला. ठीक है, फॉर्म के लेकर तो दीजिए फॉर्म वो आप साइड में शेयर कर, या थोड़ा देर भी रुक जाओ. ये थॉट्स एक्शंस हैबिट्स करेक्टर, ये आप याद रखना कोई भी जो इसमें से कमजोर है ना वो भी, क्योंकि अभी आप लोगों को जैसे कि आप अभी हंस रहे हो, मतलब मैं मना नहीं कर रहा, अच्छी बात है, लेकिन द सेम वे हम लोग भी एक टाइम ऐसे ही चीज़ों को इग्नोर करते थे, सीरियस नहीं होते थे, फिर लाइफ सीरियस कर दिया. सो ये होने वाला है, राइट? सो टाइम पे लाइफ, क्योंकि आपके पास हमारे पास किसी के पास एक लिमिटेड टाइम, राइट, एक लिमिटेड एनर्जी है, वो धीरे धीरे एग्जॉस्ट होती जाएगी उसके बाद. सो सही टाइम पे कुछ भी करता है, मतलब कि मान लेते हैं कि किसी को इस वजह से चोरी बनने का सपना है, चोरी बात चाहिए ना, ऐसे तो नहीं बनोगे चोर. अगर कॉपी से आपको कुछ चीटिंग करके भी लिखना है तो उसमें मैं कुछ भी लिखूँ, साइंस का आपका एग्जाम है साइंस का, मैं मैथ्स में लिख लो तो मैथ्स ही लिख लो. सो थोड़ा सा वो स्मार्टनेस होना चाहिए. और जैसे कि अभी मान लेते हैं कि अभी लास्ट टॉपिक में मैं बात करता हूँ मेरे सेशन का, कि जो टॉपर्स होते हैं आप अपने बीच में ही बात कर सकते हो, क्योंकि ये टाइम टेकिंग ज़्यादा हो जाएगा, नहीं तो मैं इसको करके आपके सामने बताता, कि सबका आपको एक तरीके से देखने में लगता है उसको मार्क्स कैसे अच्छा जाता, मैं भी तो पढ़ता हूँ पर नहीं आता. और इस एज में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि अपने थॉट्स पे कंट्रोल नहीं होता. जैसे जब पढ़ने बैठते हैं तो ऐसा लगता है कि किसी और ही दुनिया में बैठे हो, एंड इट्स वेरी टफ टू गेट फोकस. ठीक है, मन तो कर रहा है, वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट कि हम इन चीज़ों को पढ़ लें, बट नहीं हो पा रहा, राइट? सो इसके पीछे का यही रीजन है, कहीं ना कहीं तो अपने थॉट्स के साथ खेल गए. जब तुमको टाइम मिला था उस बीच में तुमने ऐसे थॉट्स का फीडिंग कर दिया जो कि तुम्हारी लाइफ के साथ खेल रहा है. जो फीडिंग होता है ना, इसे हम लोग खाना खाते तो हमारा शरीर और डाइट बहुत अच्छा होता है, राइट? उसी टाइप से एक फीडिंग होती है थॉट्स की. आप अपने माइंड को जो थॉट्स को जो फीड करोगे ना, आज अभी से बोलो कि मेरे से तो कुछ नहीं होगा जिंदगी भर, कुछ नहीं होगा. ठीक है, अभी से बोलना स्टार्ट करो और 20 दिन इसको हैबिट बना लो, यू विल इंटायर लाइफ विल गेट चेंज. मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स को देखे हैं ना जो हमारे स्कूल्स में टॉपर्स थे, मतलब 98-99% लाने वाले, वो लोग पीछे के रह गए. और कुछ ऐसे बच्चे थे जो एवरेज थे, आज वो मतलब कि लाखों करोड़ों में पैकेज है. ठीक है, आई हैव ऑल्सो डन द इंजीनियरिंग एंड इन 2012 एंड 16 माई बैच. ठीक है, नहीं मैंने बैंगलोर से किया बॉम्बे. ओके, सो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि कुछ चीज़ें आपको सही टाइम पे समझ जाओगे ना कहाँ पे जाना है. जरूरत नहीं है कि सभी इंजीनियर बन रहे हैं तो इंजीनियर ही बनना है, सभी सीए बन रहे हैं तो सीए ही बनना है. हर एक फील्ड में बहुत स्कोप, बस एक्सीलेंस की जरूरी है.
ठीक है, नहीं तो इसी टाइप से भागते रह जाए कि कोई भी ऐसा इसमें बच्चा बैठा हुआ जिसके पेरेंट्स बोलते हैं कि तुम फेल करके आओ, या सबका एक्सपेक्टेशन ये रहता है चाहे वो पढ़ने में कितना भी पढ़ा हो, चाहे वो लड़का हो लड़की, सभी पेरेंट्स यही बोलते हैं ना कि भाई टॉप करो, और कंपेरिजन भी चलता है कि फलाने का बच्चा देखो, ठीक है, द हिज चाइल्ड हर चाइल्ड इज डूइंग क्वाइट वेल एंड ही वाज नॉट डूइंग, वेयर इज द प्रॉब्लम. सो ये चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना, और ये मेरा रिक्वेस्ट है हर एक स्टूडेंट से, अगर आप अपने लाइफ में चाहते हो कि जल्दी से अच्छा कुछ हो जाए, जल्दी से अच्छा हो जाएगा. अच्छा, एम एस धोनी का नाम कौन कौन जानता है? नो वन और एवरीवन. मैंने इसका क्यों नाम लिया, बिकॉज आई एम नॉट अ फैन ऑफ एनी सेलिब्रिटीज, वेदर इट्स अ मूवीज और देयर स्पॉट्स, पर्सनली आई एम नॉट, आई एम द फैन ऑफ माई वर्क, दैट्स इट. ओके, बट व्हाई आई एम टेकिंग दिस स्टेप, बिकॉज एट अ वेरी कम एज में इन्होंने, मतलब इस बंदे ने वो करके दिखाया जो हम सबको सीखने की जरूरत है. ही इवन डजन क्रॉस हिज 40s, और अभी फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट टोटली. सो इट्स अबाउट अ फाइनेंशियल मैनेजमेंट ऑल्सो, जो कि स्कूल्स में नहीं सिखाया जाता. फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिखाया जाता है कि कॉमर्स में थोड़ा बहुत चैप्टर होगा तो अलग बात है, ऐसे सिखाया जाता है कि फाइनेंशियली कैसे आप ग्रोथ करोगे, कैसे क्या होगा, ये किसी भी स्कूल्स में नहीं सिखाया जाता. और अभी क्या है ना, जैसे आप लोग थोड़ा बहुत मेरी बात जिनको अच्छा लग रहा है वो तो निकलेंगे, जिनको नहीं अच्छा लग रहा है उनको फिर लाइफ निकालेगा. लाइफ निकालेगा मतलब कि आज अगर सीख गए तो आपका बहुत टाइम बचा रहो और कुछ कर नहीं रहो, आपका आने वाला 4-5 साल में बचा रहो, नहीं तो ये 4-5 साल आपकी जिंदगी से निकल जाए, तब सीख पाओगे वो चीज़ जो आप सारी टाइम में नहीं सीख पाओ, ठीक है. क्योंकि ये जब निकल जाएगा ना तो कहीं ना कहीं तो आप अपने, अच्छा हम लोग बर्थडे मनाते हैं, खुशी भी मनाते हैं कि हम लोग इतना जीते, पर कहीं ना कहीं तो हमारे लाइफ से एक साल तो कम हो गया, हमें तो दुख मन होना चाहिए. राइट, सो वी हैव टू सी, सबसे पहली प्रॉब्लम क्या है ना, इवन डॉक्टर सी वी रमन का एक लाइन मैं बोलता हूँ कि वंस डॉक्टर सी वी रमन सेड ऑलवेज आस्क अ राइट क्वेश्चन एंड द यूनिवर्स विल ओपन द डोर्स. न्यूटन्स लॉ के बारे में सभी को पता है क्योंकि 19th में पढ़ना होता है, ठीक है. तो न्यूटन्स लॉ की जगह पे सेम फॉर्मूला पे इनवर्स लॉ भी चलता है. आपने कभी सोचा है कि आपके माइंड में जो इमेजिनेशन है वो जब रियलिटी में चेंज होता है, हैव यू एवर फील्ड कि आपने जो सोचा है वो आपके साथ हो रहा है, ठीक है, तो इमेजिनेशन हैव टेकन द रियल इमेज. ये कैसे होता है, ये इनवर्स करता है आपके साथ, क्योंकि ऑलरेडी ये इनवर्स में सारी चीज़ें हैं. जैसे कि अभी अगर थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब का नहीं किया होता रिसर्च, पहले ही हम लोग बोलते हैं कि 10,000 times, और वो बंदे का देखो, ही सेड कि 10,000 times मैं फेल नहीं हुआ, 10,000 times मैं उस पाथ को जानता हूँ जिससे बल्ब नहीं बने. दिस इज द एटीट्यूड. एटीट्यूड ये नहीं होता है कपड़ा पहन लिए, थोड़ा सा हेयर स्पाइक कर लिए, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बना लिए, दिस इज नॉट एटीट्यूड. ओके, इट जस्ट टाइम पास मान लिया, आपको आपके लाइफ में एक टाइम पास करने के लिए चाहिए, और यही से तो हैबिट शुरू होता है ना, ठीक है. आप सेल्फ टाइमिंग कभी निकाल ही नहीं पाते हो, जो आपके लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है. पहले खुद को तो जानो, तब दूसरे को समझाना कि ऐसे करो नहीं करो ऐसे करो, अपना कितना कर रहे हो. वन लाइन इज देयर, एवरीवन वांट्स द चेंजेस बट नो वन वांट टू चेंज. ओके, सो हियर वी विल डिसाइड टुडे, एक इवन द देर इज अ लाइन, जो कि हमारा लाइन है हमारी कंपनी का, हो विल बी द चेंज, सो आई विल बी द चेंज. और लास्ट में आप सब मेरे साथ बोलोगे अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा, किसी भी फील्ड में, बिजनेस का हो, फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, एक बार प्यार हो गया ना तो उसके बाद वो लाइफ भी मजा आएगा, और उसके बाद उस करियर का कितना ऊपर जाओगे कोई समझ नहीं सकता. बिकॉज माइंड फ्री होता है, हैप्पी होता है, स्ट्रेस नहीं होता, फिर वो माइंड आपके लाइफ के एक्सटेंशन को भी बढ़ाता है, ठीक है, और आप बहुत अच्छा करते हो, फिर आपके माइंड में वो सब डिस्ट्रक्टिव चीज़ें नहीं आती जो कि नॉर्मली चलते रहता है, ठीक है, ये डिस्क्रिमिनेशन, वो डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, पेरेंट्स का प्रॉब्लम, फैमिली का प्रॉब्लम, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि नहीं है, ठीक है. मैं इसमें ये भी डिस्कस करूँगा कि आप कुछ और करना चाहते हो बट पेरेंट्स सपोर्ट नहीं कर रहे तो कैसे कन्विंस करें, क्योंकि फिर पेरेंट्स का प्रॉब्लम वहाँ कुछ और होता है जो हमें समझने की ज़रूरत है. पेरेंट्स आर नॉट आवर एनिमीज, राइट. सो हमें समझने की जरूरत है. सो इसमें से एवरेज मार्क्स और टॉप मार्क्स लाने के पीछे का यही रीजन है कि उनका जो डेली हैबिट्स होता है उसमें चेंजेस होते हैं, ठीक है, एक इन्वायरमेंट का अफेक्ट होता है. जैसे एज फॉर एग्जांपल आप बैठ तो गए लेकिन अब वहाँ पे आप दोस्तों से चैटिंग कर रहे हो,
उस वक्त वो बंदा पढ़ रहा हो। तो इस थॉट्स को कैसे चेंज करेंगे, कैसे कंट्रोल करेंगे थॉट्स को, इसके पीछे का सबसे यह है क्या कि आप उस चीज़ को जो थ्योरेटिकल वे में ज़्यादा हो रहा है ना उसको प्रैक्टिकल वे में लिख करो। अगर माइंड में कुछ थॉट्स चल रहा है ना उसके अंदर डिस्टर्ब करो, उसको लिखना स्टार्ट करो, राइट ऑन द पेपर। फिर अपने आप से पूछोगे क्या ये मैं सही कर रहा हूँ, ये क्या सोच रहा हूँ। जैसे कि पेपर पे लिखते हैं तो अगर अच्छा लिखोगे तो रिजल्ट आता है, मतलब सही लिखोगे तो रिजल्ट आता है, नहीं तो नेगेटिव मार्क्स आए, राइट। सो नाउ यू आर सो मच मैच्योर कि अगर आपको कोई थॉट्स परेशान करता है तो बस उसको पेपर पे लिखो ना, देन डिसाइड कि क्या ये सही में मेरी लाइफ को बनाने भी जा रहा है। एंड वन ऑफ द बेस्ट, जो सबसे अच्छा तरीका होता है जो कि मैंने पाया है अपने लाइफ में, कि किसी भी डिसीजन लेने का सबसे आसान तरीका क्या है, मतलब ये सबके साथ प्रॉब्लम होता हुआ हाउ टू टेक द डिसीजन। सबसे आसान तरीका ये है कि किसी भी डिसीजन का ना आप वर्स्ट साइड और उसका सबसे पॉजिटिव साइड, ठीक है, क्योंकि बीच का सोचोगे तो यस नो यस नो यस नो होता रहेगा, ठीक है। और मैक्सिमम जो एवरेज रह जाते हैं यही रीजन, यस नो यस नो। अभी यहाँ पे किसी का माइंड में आ रहा है हर कोई टॉप थोड़ी कर जाएगा, तो हर कोई टॉप नहीं कर जाएगा, तो सबसे पहले मेरा ये क्वेश्चन है कि डू यू वांट टू बिकम अ फॉलोअर और अ प्लेयर, राइट। कितने को फॉलोअर बना के आप उसको चमकाओगे, खुद कब चमकोगे, आपके अंदर वो आता आ गया, सामने वाला बंदा बंदी है कौन जो अपना फॉलोअर बढ़ाना है उसका, यू हैव, आपको कोई रोका है। अगर कोई इसमें से मान लेते हैं कि कुछ उतनी अच्छी फैमिली से नहीं भी है, तो ऐसे बहुत सारे नाम है जो उतनी अच्छी फैमिली से नहीं है, हमारे सब फॉर्मर प्रेसिडेंट का नाम है, उससे तो बेहतर फैमिली से होंगे, APJ अब्दुल कलाम तो पीस मैन के बेटे थे, उससे तो बहुत अच्छे फैमिली से होंगे, उनको कौन रोक दिया। सो यहाँ पे यही कहने का मतलब था मेरा कि थॉट्स और माइंड को सही मैसेज देना स्टार्ट करो, कभी भी नेगेटिव मैसेज मत दो, ठीक है। और बोलो, जैसे कि मान लेते हैं कि आज दोस्त के साथ टाइम पास करना है ना, तो मन में ये नहीं बोलो कि स्कूल भी जाएंगे थोड़ा सा घूम भी लेंगे, क्योंकि फिर तुम अपने माइंड को भी उलझा रहे हो, माइंड तुमको उलझा रहा है तुम माइंड को उलझा रहे हो। तो माइंड को ये बोलो कि मैं आज तो टाइम पास करूँगा, पढ़ूंगा उठूंगा कुछ नहीं, ठीक है। और दूसरा चीज, जब आपके साथ मन खेले, मन इन द सेंस कि आप जब पढ़ने बैठते हो तो बोलता अरे यार कल पढ़ो, ठीक है आज रहने देते, तो मन को बोलो कल एकदम नहीं पढ़ेंगे, आज तो उल्टा करो, ठीक है कल एकदम नहीं पढ़ेंगे। फिर कल का दिन जब आएगा तो बोलना कि यार थोड़ा सा तो बचा हुआ था, इसको और थोड़ा सा मतलब आज कर लेते, कल तो एकदम ही नहीं पढ़ेंगे, कल तो खूब मौज मस्ती करेंगे, आज पढ़ लेते। कि मैसेज तो आप ही दे रहे हो, ध्यान से सोचना है, बताने की क्या कोशिश कर रहा हूँ। माइंड को मैसेज जैसे दोगे वैसे ही काम करेंगे। आपका मोबाइल कैसे काम करता है, तो मोबाइल बस इंसानों का बनाया हुआ मैकेनिज्म है, ये जो बनाया हुआ वो इनवर्स का बनाया हुआ मैकेनिज्म है। तो अपने मैकेनिज्म को समझ जाओगे ना तो यू कैन डू वो वंडर, ओके। दोस ऑल द पॉजिटिव एनर्जी एंड नेगेटिव एनर्जी लिव्स इनसाइड यू, ओके। सो ये प्रीवियस सेशन तो मैं तीन बार बता सकता हूं। और सही टाइम पे आप करियर ये सब नहीं पहचानोगे ना, तो यू विल बी, आपको लगेगा सबसे, एक और लास्ट बात बताता हूं मैं प्रीवियस सेशन का, यू विल थिंक कि मैं दूसरे को डिस्टर्ब कर रहा हूँ। कहने का मतलब जैसे कि मान लो कि इसमें कोई दोस्त है, तो दोस्त को किसी प्रॉब्लम में डाल दिया, कुछ कर दिया, तो नाउ एट दैट टाइम यू थिंक कि आई एम डिस्टर्बिंग हिम और हर, बट एक्चुअली यू आर डिस्टर्बिंग योरसेल्फ, ठीक है, क्योंकि उसको तो मैसेज मिल गया, नाउ द थिंग्स आर गॉन, बट व्हाट अबाउट यू, तुमने अपने माइंड को ऐसा थॉट्स का हैबिट बना लिया कि तुम उसके स्लेव बन चुके हो और कभी निकल नहीं पाओगे, ठीक है। सो द टिप्स इज हियर कि ये फॉर्मूला प्लस माइंड को सही मैसेज देना, कुछ भी हो जाए, मतलब एटलीस्ट झूठ मत बोलो अपने आप से, ओके। जब खाना खाना है तो उस टाइम बोलते हो ना कि खाना खाना, पानी थोड़ी पीते हो उसके, ठीक है। जब स्कूल जाना है तो स्कूल जाना है, ये माइंड में नहीं होना चाहिए अरे जाते हैं स्कूल, नहीं भी जाते हैं, जाते भी नहीं भी जाते, इसमें क्या हो जाएगा डिस्टर्बिंग, राइट। सो देयर शुड बी वन फैक्ट कि स्कूल अगर जाना है तो जाना है, ठीक है। तो ये क्लियर इमेज बन जाता है, फिर जब क्लियर इमेज बन जाता है तो उस टाइप से चीजें आपके साथ होने लगती है, और आप
मैं मेरे एक बात खुद से बिलीव कर लो कि ये 8+ years की जर्नी का एक्सपीरियंस है। मैं कोई ज्यूरिटिकल किसी बुक का लेक्चर नहीं सुना रहा हूँ, ये मेरा एक्सपीरियंस है। उसको मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि स्टार्टअप कंपनी का कि कैसे चीजें होंगी। जो माइंड टैग आप जो देख रहे हो वो भी एक इमेजिनेशन थे। सो ये आपके सामने एक लाइव एग्जाम्पल है कैसे चीजें होती है। And at that time, I don't have a, because मेरा जो background है mechanical engineer का, तो मेरे पास कोई भी IT का कोई भी नहीं था पता। सर्वर क्या होता है ये सब कुछ पता नहीं। So now the things have happened. जैसे कि आप जब कुछ चीज़ें शुरू करते हो या फिर कहीं पर ट्रैवल करते हो तो कुछ थे फर्स्ट थे वो अपने आप बन जाता है ना। सिर्फ बूढ़े लोग तो नहीं मिलते, बूढ़ा बूढ़ा सोचोगे तो सिर्फ बूढ़े लोग मिलेंगे, अच्छा अच्छा सोचोगे तो अच्छे लोग। हमारे पास हर चीज़ है और वॉट यू आर वेलकमिंग इज फ्रॉम द व्यू नेगेटिव एनर्जी और द पॉजिटिव एनर्जी। Okay, so now this, okay. So, अब नाउ एक छोटा सा टॉपिक है, उसके बाद हम लोग डायरेक्ट कोर्सेज वाइज पे बात करते हैं ताकि आप लोगों को हेल्प हो सके। एग्जाम्स का प्रिपरेशन का एक मैं टिप्स दे देता हूँ, बिकॉज यू ऑल हैव टू फेल योर 12th एग्जाम्स। तो इसका सबसे आसान तरीका कम टाइम में अच्छा मार्क्स लाने का। भी सबके पास यही प्रॉब्लम होगा कि हाउ विल यू स्कोर अ गुड मार्क्स इन अ क्वाइट लेस टाइम, राइट? सो इन अ क्वाइट लेस टाइम व्हाट यू हैव टू डू, फर्स्ट ऑफ ऑल गो थ्रू द एंटायर सिलेबस। ओके, एंटायर सिलेबस को जब अभी से अभी भी आपके पास टाइम है एंटायर सिलेबस को गो थ्रू करो। एंटायर सिलेबस के बाद आप उन चीज़ों को सेपरेट करो कि कौन किसमें आप अच्छे हो किसमें नहीं अच्छे हो, ठीक है? उसके बाद बहुत सारे आपके ऑप्शंस आते होंगे माइंड में, जो लोग डिस्ट्रैक्ट करते होंगे कि ये भी बुक पढ़ो वो भी बुक पढ़ो। सारे बुक्स नहीं पढ़ने हैं, जो एक मेन कोड बुक है क्योंकि आप लोग का स्टेट बोर्ड है तो स्टेट बोर्ड के अकॉर्डिंग जो मेन कोड बुक होगा बस उसी कोड बुक को पढ़ना और कोई बुक को नहीं पढ़ना। इसके बाद क्या करना है कि आपका 5 years या एटलीस्ट 3 years 2 years का सैम्पल पेपर क्वेश्चन पेपर उठाओ और इसका डेली आदत कैसे बना सकते हो कि मंडे टू फ्राइडे आप पूरा फोल टू फोल फोकस 8 hours 10 hours का एक डेली रूटीन बना के आप पूरा फोकस करो। अगर अच्छा मार्क्स ये उनके लिए जिनको अच्छी मार्क्स लाना है, जिनको नहीं लाना उसके लिए कोई बात नहीं। सो आपको एक डेली स्टडी बनाना पड़ेगा 6 to 8 hours और ये अब फिर होगा कि वहाँ पे भी थॉट्स परेशान करेगा, सब कुछ परेशान करेगा। इस बीच में क्या कर सकते हैं कि 21 days में आपका कोई भी नया हैबिट आपके अंदर आ जाता है, ठीक है? किसी भी चीज़ को रिप्लेस कर सकते हो, आप अपने लाइफ से किसी इंसान को भी रिप्लेस कर सकते हो ये बस 21 days, ठीक है? इट्स ऑल अबाउट द डेली हैबिट्स। सो यहाँ पे अगर आपने इन सारे चीज़ों पे काम किया, वर्कआउट किया, तो आप क्या करोगे 6 to 8 hours का पूरा एक प्रोटोकॉल सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा प्लान बनाओ, उस पर आप स्टडी करना फोकस करो। और स्टडी करने के बाद सैटरडे का जो दिन रखो वो आप रिवीजन के लिए रखो और जो संडे का दिन रखो वो टेस्टिंग के लिए रखो। सेल्फ एवेल्युएशन काफ़ी जरूरत है। दूसरा आपको क्या मार्क्स देगा वो बाद में आता है, पहले आप खुद को क्या मार्क्स देते हो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके अंदर खुद ही कॉन्फिडेंस भी है, दूसरा तो कुछ भी आप बोले और आपके पास कोई जवाब नहीं होगा, आर्गूमेंट कर सकते हो, सही आंसर मीन करते हैं क्योंकि अंदर से पता होगा मैं आपको मीन हूँ इसी टाइप, ठीक है? इफ़ आई एम वीक देन आई एम वीक, इसके लिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा आर्गूमेंट कर सकता हूँ कि हाँ यू कैन टेल मी लाइक दैट, बट इफ वी एक्सेप्ट द थिंग्स वी कैन चेंज द थिंग्स, राइट? सो इट्स ऑल अबाउट द थिंग्स कि हाउ यू विल गो फॉर द मीन्स प्रिपरेशन ऑफ द स्टडी। गो थ्रू, डोंट सेलेक्ट मल्टीपल सब्जेक्ट्स, सॉरी मल्टीपल बुक्स, गो थ्रू द ओनली वन बुक एंड ऑल, गो थ्रू द ओनली वन बुक एंड ऑल, ओके? एंड जस्ट गो थ्रू द एंटायर सिलेबस, प्रीवियस ईयर कोर्सेज, यू विल गेट अ गुड स्कोर एंड ऑल। नाउ यहाँ पे जो मैक्सिमम बच्चे वो साइंस स्ट्रीम और किस स्ट्रीम से कॉमर्स, राइट? How many streams are there after this? मतलब फिर वहाँ से जो फिल्म हो जाए तो वो फिर next bench पे प्राप्त हो। Name it. इधर side पे कौन? And नहीं मतलब कि एक आपको team बच्चे हैं। Science how many? Sorry इसकी एक आप एक करके जाओ ट्रांसफर। Math and 5 right? एक एक उधर ट्रांसफर। Okay, so we will normally discuss about this one and this one, commerce and the science. What will be your future prospect and all means how many careers are waiting for you. So let's discuss about the commerce and the science. So let's discuss about the science because the students are new here. So science, there are two streams, maths and the bio, right? So now there is a difference कि आपका जो maths में कुछ streams है, कुछ specializations है जहाँ से आप बेहतर career बना सकते हो।
और कुछ बायो के स्ट्रीम्स हैं। प्रॉब्लम क्या है कि मैथ्स वाले बायो में नहीं जा सकते, बायो वाले मैथ्स में नहीं आ सकते, लेकिन ऐसे कुछ कोर्सेज हैं कि दोनों, चाहे आप मैथ्स हो या चाहे आपका बायो, आप कर सकते हैं। एज फॉर एग्जाम्पल बीएससी एग्रीकल्चर, ठीक है, फार्मेसी, ठीक है, तो फार्मेसी के लिए मैथ्स या बायो कुछ भी हो आप कर सकते। साइंस के स्टूडेंट्स के लिए एक और बहुत अच्छी बात हो जाती है कि दे आर ओपन फॉर द एनी स्ट्रीम्स, ओके, यू कैन गो एनीवेयर। मतलब 12 के बाद भी आपको अभी तक समझ में नहीं आया कि किधर जाना चाहिए, तो अभी साइंस के बच्चे आर्ट्स में आ सकते, ठीक है, कॉमर्स में जा सकते। एंड नेवर मेक द फन ऑफ एनी कोर्सेस, ओके, बिकॉज आर्ट्स भी अपने आप में उतना ही स्ट्रॉन्ग है जितना कि बाकी दो स्ट्रीम्स। इट्स ऑल अबाउट द एक्सीलेंस, ठीक है, जैसे कि फुटबॉल हमारे कंट्री को उतना नहीं, हॉकी उतना नहीं, लेकिन जब ये एक्सीलेंस पे आ जाते हैं ऑटोमेटिक बाकी स्पोर्ट्स के ऊपर आ जाते हैं, राइट। मूवीज उतनी सारी आती है पर कुछ ही मूवीज अच्छे से आती है, दैट्स ऑल द रीजन बिहाइंड द एक्सीलेंस। तो आपको एक्सीलेंस पे फोकस करना है। इवन इफ यू आर गोइंग टू डू अ संस्कृत ना, आज के टाइम में इतने पोजीशंस खाली है कि 80,000 टू 1,00,000 तो ऐसे ही रखा हुआ है सर, ठीक है, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में काफ़ी पोजीशंस है। सो हमें पता नहीं होता, मेन प्रॉब्लम वही फिर हो जाती है कॉमर्स और द साइंस। सो मैथ्स में और बायो में आपका फिर स्ट्रीम निकल कर आता है कि नॉर्मली जो साइंस के स्टूडेंट्स होते हैं वो इंजीनियरिंग के लिए करना चाहते हैं। सो चलो पहले हम लोग साइंस पे डिस्कस करते हैं। आपके मन में कोई भी डाउट है प्लीज रेज योर हैंड्स एंड कैन यू आस्क, बी फ्री टू आस्क एनी क्वेश्चंस रिलेटेड टू एनी थिंग, कोई भी प्रॉब्लम आपके लाइफ से भी रिलेटेड, अभी किसी भी क्वेश्चन, किसी भी टाइप का प्रॉब्लम जो माइंड को डिस्टर्ब कर रहा है, आपको किसी भी टाइप से डिस्टर्ब कर रहा है, जस्ट आस्क मी नाउ। मतलब करियर से रिलेटेड या कोर्सेज से रिलेटेड, कॉलेजेस से रिलेटेड, सो मैं पहले बताता हूँ कि आप कॉलेज कैसे डिसाइड करना। पहले कोर्स मैं बता देता हूँ, साइंस में आपका मैथ्स है, मैथ्स वालों को पहले बात करते हैं। मैथ्स के लिए सबसे बड़ा जो एग्जाम होता है, मतलब नॉर्मली जो इंजीनियरिंग के लिए फोकस कर रहे हैं, कौन सा एग्जाम होता है, इसमें इंजीनियरिंग के लिए एक दो हैंड रेज किया, व्हिच एग्जाम इज हैप्पी अपीयर फॉर द इंजीनियरिंग, नीट, नीट, नीट इंजीनियरिंग, जेई, जेई, सॉरी, जेई, जेई व्हाट, जेई मेन, ठीक है। Now in the JEE Main, till the COVID government have given the relaxation कि आपके JEE Main में आपका बोर्ड में कितना भी मार्क्स हो, ठीक है, आप JEE Main में जा सकते हो, राइट। लेकिन अभी क्या है कि JEE Main से IIT में जाने के लिए, IIT का नाम सुना है, IIT क्या है, वन ऑफ द टॉप इंस्टीट्यूट ऑफ आवर कंट्री फॉर द इंजीनियरिंग, वर्ल्ड क्लास, मतलब सभी का ड्रीम होता है कि मैं जाके वहाँ पे पढ़ूँ, राइट। और ये ITs का जो गवर्नमेंट होता है वो कौन होता है, जैसे कि आपका ये बोर्ड है, ये मेघालय बोर्ड के अंदर चल रहा है, राइट। यहाँ पे कुछ कॉलेजेस होंगे जो कि UGC, AICT, ये सब भी मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी जल्दी जल्दी, अभी थोड़ा सा फास्ट जाएगा, तो किसी को भी क्वेश्चन होगा प्लीज रेज योर हैंड और प्लीज अच्छे से सुनो, क्योंकि मैं आप ही के लिए बता रहा हूँ, अभी नहीं समझ में आएगा तो बोर्ड के बाद ये सारी बातें आ जाएंगी, ठीक है, क्योंकि आगे तो जाना ना, यहाँ से सबको मिल रहा है, ठीक है, आगे तो पढ़ना है। सो यहाँ पे JEE Main आपका इंजीनियरिंग के लिए आता है, और अगर इसमें आप मतलब JEE Main का कट ऑफ आप क्रॉस करते हो तो आप एडवांस के लिए एलिजिबल होते हो, और एडवांस से सिर्फ IIT मिलता है। अगर आप एडवांस के लिए एलिजिबल नहीं होते तो JEE Main से सिर्फ आप NIT मिल सकता है। NIT भी बहुत अच्छी कॉलेज है, ये भी डायरेक्ट पार्लियामेंट के अंदर चलती है, और उसके अलावा आप जितने भी CFTI किसको बोलते हैं, सेंट्रल फंडेड टेक्निकल एसोसिएशन, मतलब जो डायरेक्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर आती है, ठीक है। उसके बाद एक आता है स्टेट, मतलब हर एक स्टेट में एक अपना गवर्नमेंट स्टेट यूनिवर्सिटी होता है, तो उसके अंदर आप जा सकते हो, ठीक है। तो आप लोग कुछ कोर्सेज का नाम बता सकते हो, साइंस से रिलेटेड, मैथ से रिलेटेड मैथ से रिलेटेड कौन से कोर्स कर सकते हो, कौन कौन बता सकता है, मैथ से रिलेटेड कौन से कोर्स कर सकते हो, कोई भी आप लोग बताओ, मैथ से रिलेटेड कौन से कोर्स कर सकते हो, और ठीक है मैं बताता हूँ, कोई बात नहीं, बट आप लोग इसमें बहुत ही अनअवेयर हो, थोड़ा सा आप लोग एक्टिव हो, नहीं तो फिर आगे का प्लान बहुत डिस्टर्ब करेगा, ठीक है। जिनको नर्सिंग भी करना है, जैसे कि एक स्टूडेंट मुझे नर्सिंग की मिली, देयर आर एम्पल अपॉर्चुनिटीज इन द नर्सिंग, ठीक है।
ठीक है, तो आप मतलब कि थोड़ा सा साउंड स्लो था, यू डोंट हैव टू बी स्लो बिकॉज द नर्सिंग का जो मतलब अभी का जो रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी ह्यूज है एंड द जॉब रखा हुआ है, ठीक है, सैलरी रखी हुई है, जॉब रखा हुआ है, इवन आपका जो नर्सिंग में अभी बहुत सारे स्पेशलाइजेशन होते जा रहे हैं, ठीक है, सो आपका एक नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटी नर्सिंग में भी निकल कर आ रहा है। तो इंजीनियरिंग के लिए आप साइंस का कोई भी, जैसे कि अभी कर रहे हो ना, मतलब कि साइंस उसी टाइप से आप किसी भी सब्जेक्ट से ऑनर्स कॉम कर सकते हो आप, जैसे कि साइंस हो गया, मैथ्स हो गया, उसका इंजीनियरिंग कर सकते हो, एग्रीकल्चर कर सकते हो, फार्मेसी कर सकते हो, ये मैथ्स वाले के लिए बताओ, ठीक है, बी सी ए कर सकते हो, बी बी ए कर सकते हो, मतलब आर्ट्स कॉमर्स से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट उसमें आ जाते हैं। उसके बाद हम लोग बायो पे आते हैं, क्योंकि बायो के भी स्टूडेंट्स थे यहाँ पे। बायो में अगर आपको डॉक्टर बनना है तो सबसे बड़ा एग्जाम कौन सा है? नीट, राइट। तो दो टाइप का एग्जाम होता है, एक नीट यूजी, ठीक है, जो अभी आप लोग के 12 के बाद जो एग्जाम होगा वो नीट यूजी होगा। और दो तीन चीज हमेशा याद रखना कि जो भी डॉक्टर के कोर्सेज है इंडिया में या इंडिया के बाहर, आप विदाउट नीट यूजी क्लियर किए हुए नहीं कर सकते हो। तो अगर कोई भी बोलता है कि विदाउट नीट यूजी आपका एडमिशन किसी भी तरीके से हो रहा है, वो एकदम से पूरे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यू हैव टू क्लियर नीट यूजी एनी हाउ फॉर द डॉक्टर कोर्सेज लाइक एमबीबीएस, बीएमएस, बीडीएस, बीएचएमएस, बीएमएस, राइट। एंड प्लीज बी साइलेंट, आप लोग कर लो अपना 12 में मैच्योर हो, बस नाम है, नंबर है, कोई भी छोटा चीज है, सुनने की कोशिश करो कि ये सेशन बार बार नहीं आए, ठीक है। सो नीट यूजी आपके जितने भी मेडिकल कोर्सेज है उसके लिए इम्पोर्टेंट है, और आपको अगर डॉक्टर बनना है तो ये कोर्स में एटलीस्ट क्वालिफाई तो करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपके डोर्स ओपन होंगे, नहीं तो नहीं होंगे, ठीक है। और बायो में क्या आ जाता है? नर्सिंग आ जाता है, एग्रीकल्चर कर सकते हो, फार्मेसी कर सकते हो, ठीक है। अभी इंजीनियरिंग में जैसे कि मान लेते हैं कि कंप्यूटर साइंस में, सिर्फ कंप्यूटर साइंस में मोर देन 20+ स्पेशलाइजेशन है, ब्लॉकचेन, एआई, एआई ML, डेटा साइंस, ऐसे करके बहुत सारे स्पेशलाइजेशन बन गए, आप स्पेशलाइज में जा सकते हो, ठीक है। और किसी को कोई क्वेश्चन होगा तो पूछ लेना आप लोग। कॉमर्स का बात करते हैं, कॉमर्स में कौन कौन से आ जाते हैं आप लोग? अभी बहुत लोगों ने सीए का नाम लिया, डू यू नो हाउ टू प्रिपेयर फॉर द सीए? प्रोसेस यू नीड टू फॉलो फॉर द सीए, किसका नाम सुना है सीए के स्टूडेंट्स ने? सुना है? इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंट ऑफ इंडिया, ओके। सो ये है 3 इयर्स का आपका जो होता है वो कोर्स ड्यूरेशन होता है सीए। सीए के लिए जो भी स्टूडेंट जाते हैं उनको उतना मतलब नॉलेज नहीं होता है, वो सबसे अपनी छोटी गलती क्या करते हैं कि दे यूज टू गो फॉर द मीन्स कि 12 के बाद एटलीस्ट सीए का प्रिपरेशन करेंगे, ग्रेजुएशन नहीं करेंगे। तो अगर बाई चांस सीए आपका नहीं हो पाता तो आप 12 के स्टूडेंट ही रह जाते हो, फिर 2-3 साल के बाद आप फिर से ग्रेजुएशन का सोचते हो, इट्स क्वाइट लेट, ठीक है। सो वो गलती नहीं करनी। आप क्या कर सकते हो कि आप जैसे ही 12 पास किए तो ठीक है, आप ICAI का सबसे पहला एग्जाम होता है वो CAP करके होता है, मैं डिटेल्स में आप लोगों को बता दूंगा। इसमें आपका 3 स्टेजेस होते हैं, एक स्टेजेस होता है इसमें आपका एंट्रेंस, ठीक है, जिसमें आप एंट्रेंस हो गए, उसके बाद एक और एग्जाम होता है, इसके बाद आपका एक टोटल जो 3 होते हैं एग्जाम आपके 3 होते हैं, फर्स्ट, उसके बाद सेकेंड एंड द थर्ड। जो थर्ड में होने के बाद भी और फर्स्ट वाला सेकेंड वाले एग्जाम्स में, ये तो क्वालिफाइंग हो गया, सेकेंड वाले स्टेज में आपको कम से कम मिनिमम 50% अबव रखने होते हैं, और लास्ट वाला में अराउंड 60% से अबव, और एटलीस्ट आप लोगों 60% अबव के साथ इंडिया का पूरा एक लिस्टिंग तैयार होता है। उस लिस्टिंग में जब आप आते हो तभी जाके आप सीए बन पाते हो, लेकिन नहीं बन पाओगे फिर आपके पास जो पावर आएगी, ऑडिटिंग की पावर आएगी, अकाउंटिंग की पावर आएगी, लाइफ काफ़ी अच्छा है, करियर काफ़ी अच्छा है, ठीक है, सेल्फ इंडिपेंडेंट भी बन के काम कर सकते हो या दूसरी कंपनी में जॉब पा सकते हो। तो फ्यूचर इज क्वाइट बेटर फॉर द सीए, नो डाउट, बट ये स्टेजेस है तो इन स्टेजेस को कम्प्लीट करने में ना काफ़ी इतना आसान नहीं होता, आपको पूरा फोकस होना पड़ता है। तो साथ में आप कोई कॉलेज में लाओगे ना तो प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अभी जैसे कि बीकॉम करना है, बीकॉम में पहले सिर्फ नॉर्मल बीकॉम था,
Okay, so let's continue. So there was basically a stages for the CA, and you will decide after the completion of all the courses, don't do those kind of mistakes. जहाँ पे बाकी बच्चे क्या करते हैं कि 12 के बाद में डायरेक्ट CA का preparation करना start कर देते हैं. तो दैट्स क्वाइट आपका वेस्टिंग ऑफ टाइम हो सकता है अगर आप इधर क्लियर नहीं कर पाए तो साथ में बैलेंस करने के लिए आपको क्या करना चाहिए कि एक यूजी कोर्स जिसमें भी आप इंटरेस्टेड बीबीए जैसे कि बीकॉम है, बीकॉम के साथ सीएमए भी होता है, सीएफए भी होता है, ये सब भी काफ़ी अच्छे कोर्सेज हैं जिनका पैकेज सैलरी बोर्ड काफ़ी अच्छा है. ठीक है, अभी बहुत से कम कॉलेजेस में है लेकिन ये इक्विवेलेंट टू एटलीस्ट पावर तो नहीं देता सीए का, बट उतना नॉलेज आपको. साथ में यूजी करना काफी इम्पोर्टेंट है, नहीं तो फिर आप कभी ग्रेजुएट नहीं कर पाओगे. मतलब काफी इन द सेंस कि 4-5 साल निकल जाएंगे फिर पता चलेगा कि कुछ हुआ ही. ठीक है, तो इसका सबसे आसान है कि आप साथ में सीए की प्रिपरेशन करो और उसके बाद बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं जैसे कि एमबीए का स्पेशलाइजेशन सुना होगा ना, एचआर हो गया, मार्केटिंग हो गया, ठीक है, फाइनेंस हो गया, बैंकिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया. अभी सारे स्पेशलाइजेशन बीकॉम में आ चुके हैं. ठीक है, बीकॉम इन एचआर, बीकॉम इन बैंकिंग, बीकॉम इन फाइनेंस, बीकॉम इन आपका इवन कुछ कोर्सेज जो ऐसे हैं वो कंप्यूटर एप्लीकेशन से रिलेटेड, जैसे बीकॉम इन कंप्यूटर एप्लीकेशन. अब जैसे कि मान लो किसी को बीसीए करना है बट वो कॉमर्स है तो बीसीए तो कर नहीं सकता है, राइट? तो अब वो क्या करेगा कि बीकॉम इन कंप्यूटर एप्लीकेशन कर सकता है ऑलमोस्ट. ठीक है, जिसमें अकाउंटिंग प्लस ये रिलेटेड सारे कंप्यूटर के बेसिक नॉलेज ट्रांसफर हो जाएंगे. ओके, सो ये सारे इन्फॉर्मेशन इज क्वाइट मस्टिंग, जिसको शॉर्ट टाइम में कंप्लीट नहीं किया जा सकता. सो आप हमारे वेबसाइट या प्लेटफॉर्म पे या 1-to-1 टाइम लेकर इंटरेक्ट करके आप प्रूव आउट द पूरा कैरियर प्लान कर सकते हो हमारे साथ, और उसमें हम लोग पूरा आपको डीपली हेल्प करेंगे कॉलेज डिसीजन. लास्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करते हैं कि आप कॉलेज कैसे सिलेक्ट कर सकते हो, किन किन बातों पे ध्यान देनी चाहिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है. ऑलमोस्ट व्हाट यू विल सी कि गवर्नमेंट कॉलेजेस, जैसे कि मैंने पहले बताया कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी में सबसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी से भी ऊपर एक बॉडी है, ऑटोनोमस बॉडी. ठीक है, ऑटोनोमस बॉडी मतलब जो कि डायरेक्ट पार्लियामेंट चला रही है, जैसे ITs हो गए, IIMs हो गए, ठीक है, NIFT हो गया, ये किसी के अंदर नहीं चल रहा है. ना स्टेट गवर्नमेंट इसका मालिक है, ना ही सेंट्रल गवर्नमेंट ऑनर है. इसका ऑनर कौन है? पार्लियामेंट. डायरेक्ट जो डिसीजन आती है वो पार्लियामेंट से आती है. ठीक है, सो आपका अगर हम लोग बात करें तो अगर ऑटोनोमस बॉडी टॉप वाले कॉलेजेस तो सबको पता हो जाएगा, अगर टॉप वाला कॉलेज मिल गया तो बहुत अच्छा है. जैसे कि कॉमर्स है तो कॉमर्स के नाम पर सबसे बड़ा नाम किसका है? ठीक है, कॉमर्स के नाम पर आपका क्या कॉलेज का नाम? श्री राम कॉलेज कॉमर्स ऑफ आर्ट्स एंड दिल्ली. इसका जो कटअप जाता है 98-99% का. ठीक है, बोर्ड में. सो नाउ टॉक्स अबाउट हाउ डू यू चूज द कॉलेज. फर्स्ट ऑफ ऑल गो फॉर द ऑटोनोमस बॉडी. अगर ऑटोनोमस बॉडी नहीं मिलता है तो फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं मिलती है तो स्टेट यूनिवर्सिटी की शॉप. लेकिन जैसे ही आप स्टेट यूनिवर्सिटी तक आते हो, उसके लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी में क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, जैसे ही आप स्टेट यूनिवर्सिटी तक आते हो तो स्टेट यूनिवर्सिटी में फिर दो कैटेगरीज हो जाते हैं कि थोड़ा सा नीचे चले जाओगे तो कॉलेजेस उतना अच्छा नहीं मिल पाता है हर एक टाइम. ठीक है, तो उस केस में हमें प्राइवेट कॉलेजेस का एक ऑप्शन मिल जाता है जहाँ पे हम बेहतर करियर अपना बना सकते हैं. सो प्राइवेट कॉलेजेस में भी कुछ बातें ध्यान देने की जरूरत है, जैसे कि मैं कुछ कुछ चीज़ें आपको बताता हूँ. सबसे पहले उसका अप्रूवल, ठीक है, अप्रूवल है कि नहीं है, ठीक है, कहाँ से उसको एप्लीकेशन मिला हुआ है, ठीक है, ग्रेड है या नहीं है. कुछ जो नॉर्मल सीधा सीधी सी बात है जो देखने की है वो, अगर कोई कॉलेज को मिनिमम NAC A भी है तो वो कॉलेज काफ़ी अच्छा है. प्लस अगर उस कॉलेज या यूनिवर्सिटी का कोर्स NBA से एक्रेडिटेड है तो वो काफ़ी अच्छा होगा. NBA मतलब होता है नेशनल ब्यूरो ऑफ एक्रेडिटेशन. इसका मतलब है ये सिर्फ कोर्स से ज्वाइन मिलता है और ये जो एक्रेडिटेशन मिलता है वो पूरे कॉलेज को देख कर मिलता है. तो अगर मिनिमम NAC A भी है ना तो वो कॉलेज काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि रैंकिंग में बहुत कुछ होता है इंडिया में. ठीक है, तो अभी मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकता हूँ. सो इफ़ यू आर गोइंग थ्रू द रैंकिंग देन इट्स लिटिल टफ. उससे बेटर है कि आप उसका प्लेसमेंट देखो. ठीक है, कुछ पैरामीटर्स होंगे. क्या क्या पैरामीटर्स होंगे? हाँ, एक और मैंने प्रॉब्लम बताया था कि कुछ पेरेंट्स का इसमें आएगा कि वो बोलेंगे कि ये करो और आपका मन होगा ये करने का. तो हाउ यू विल कन्विंस देम? सबसे पहले आपको देखना है अपने पेरेंट्स का फाइनेंशियल कंडीशन, क्योंकि उस फाइनेंशियल कंडीशन के चलते तो आपको नहीं रोक रहे हैं.
तो पहले फाइनेंशियल कंडीशन समझना, फिर उस फाइनेंशियल कंडीशन के अकॉर्डिंग अपना गोल नहीं चेंज करना, थोड़ा सा रास्ता चेंज कर देना। ठीक है, जरूरत नहीं है कि फाइव स्टार कॉलेज में ही पढ़े, तो थोड़ा सा फाइव स्टार से नीचे आएंगे, थ्री स्टार कॉलेज भी अवेलेबल, टू स्टार। पर कोशिश क्या है कि बेकार कॉलेज में ना, ठीक है, वर्स्ट कॉलेज में जाके, क्योंकि एक बार कॉलेज में चले गए तो आपका फीस पेमेंट जाता है सबसे पहले एडमिशन के पहले, ठीक है, आपका टाइम जाएगा, यू विल नॉट गेट। ठीक है, तो अगर बाय मिस्टेक किसी रॉन्ग कॉलेज में पहुंच गए तो आपका इंटायर करियर खत्म। ठीक है, तो कुछ पैरामीटर्स हैं, जैसे कि ना कि आपका सबसे पहले अपना बजट डिसाइड कर लो, ओपनली पेरेंट्स से बात करके कितना खर्च कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर आप कॉलेजेस का लिस्टिंग निकालो। ठीक है, उस कॉलेजेस के लिस्टिंग में निकालने का बजट, फिर उनका रैंकिंग चेक करो, फिर उनमें जो कोर्सेज चल रहा है एमबीए चेक करो, फिर उनका प्लेसमेंट चेक करो, ठीक है, फैकल्टीज कैसे ये चेक करो, उनके जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनसे बातें करो, ठीक है, तो उनका रियल फीडबैक पता चल पाएगा, उसके बाद डिसाइड करेंगे। लेकिन सबके बीच में आपके पास टाइम बहुत कम होता है, यहाँ के भी वेरी है, बिकॉज ये आपके करियर की बात है, और एक बार कॉलेज में चले गए तो फिर रिग्रेट करना कुछ नहीं होता अगर आप कॉलेज में। ठीक है, सो ये आपका कुछ पैरामीटर्स था जो कि मैंने शॉर्ट में बताया, और ये सारे पैरामीटर्स हमारी वेबसाइट पे ऑलरेडी अवेलेबल है मोबाइल एप्लीकेशन पे, जो कि आपका हेल्प करेगा सेल्फ काउंसलिंग में करने का। ठीक है, क्योंकि हमारा टैगलाइन ही है चूज द राइट करियर योरसेल्फ, आप इतना कैपेबल बन जाओ कि अपना करियर खुद डिसाइड करो, किसी एक्स वाई जेड के ऑप्शंस पे नहीं कि वो दोस्त ने ये किया था इसलिए भी मैं वो भी करूँ। ठीक है, आपके अंदर आपका स्ट्रेंथ कुछ और है, आपका वीकनेस कुछ और है, उसको समझने के लिए। ठीक है, सो आपके पास कोई भी क्वेश्चन किसी भी रिलेटेड, एनी क्वेश्चन यू हैव? Okay, so anyone want to be a failure from here? और सभी को success चाहिए, right? Okay, so do one thing before ending. मैं एक question पूछूंगा आप लोग से, who want to be the change? So you will say I will be the change. ठीक है, एक साथ सबको, ready? Who will be the change? I will be the change. Who will be the change? I will be the change. Who will be the change? I will be the change. 100%? Yes. Yes. Okay, one more thing. One clap for this school. Everyone, come on. One clap for your friends. Hello. One clap for yourself. अपने लिए. Abroad, so there is a complete separate plan, and you have to be go. मतलब UG में जाना है, UN के पास जाना है. According to that, we have to plan, and there are different exams. Okay, जैसे कि आपका CLAT हो गया, आपका GRE हो गया, नीचे से ऊपर करना तो है. GMAT के भी हेल्प से भी जाते हैं. So वो सारे exams को भी जाना है. तीनों को अंदर करो तो. तीनों को अंदर करो ना उसका stick को. अरे टेढ़ा करके नहीं सीधा, मैं ही वीडियो भी ले रहा है. छोड़ो छोड़ो छोड़ो. ओके, एंड वन लास्ट क्लैप फॉर द मैम, प्रिंसिपल मैम. सो दैट वाज द ऑल फ्रॉम माय सेल्फ. यू कैन कांटेक्ट अस बिफोर यू टेक दिस मैम कम टू द स्टेज. योर एवरीथिंग थैंक यू. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Okay, I think here you got some information regarding the for the studies and all. You know, NEC, this is a recognized one, and if you will go through the app, you know everything. It is not tie up with one college only. Even one opportunity is here if you want to opt for college or have any type of studies you want, you will get. Even the class 12 student also pass out, also they will provide some facilities, and even the graduation after that also they will provide everything for you. The only thing is that you have to be very conscious. Nowadays, don't go after somebody or pray your prayers. Our such that some people will say go to some college, and that is not recognized. You have to find out through the this portal, you get everything. You have to find out properly and proper. You should not spend your parents' money also. That is also very crucial. And at the most importantly,
you have to choose your career. Once your career will spoil, everything will spoil. Is that clear? So very nice opportunity they are giving, and the portal is there. They are working hard throughout India. They are traveling to give the right information to the children. Not only this, admission for the children, they are planning to give UPSC for the examination. Also, they are planning to one portal for that. And not only that, for class 12 also, if you are, those who are appearing class 12 examples, I told them, create one portal, one line, one app for the student, like particularly class science students and commerce also. Science students, particularly for chemistry, physics, are having so many types of problems. If one online classes will be there, one good teacher, renounced teacher, definitely that will help you. If you really need help, that will help you. So with this much, I don't have so much idea, because they came and they asked help for me, with me, so I'm just helping them, nothing else. So all the best to you, all the best to you, sponsor, sir. And I think you understand what he explained today. Thank you so much. Form with everyone. Are you ready? Yes. One last photo. Form, with the victory form sign. Kili. Yes. Form. Kili. Form. Okay. I'll stand there, sir. अरे फोन ठीक कौन पकड़ेगा हम पकड़ व्हाट इज दिस व्हाट इज दैट फोन भी तो नहीं बताया यार मैं समझ में आ नहीं रहा तुम बोलो ना मैं पीछे सबको भरी है पीछे हां बता विक्ट्री साइन अपने लिए फॉर योर सेल्फ नॉट फॉर अदर Form. Any doubts, you can contact us. Sir, Not only academic related, is any field better you want to go, we are there. And the form you have, please submit it. Okay, thank you. सबों ने भर दिया पूछ तो. The form you have, everyone has completed. Okay, and one last thing. नहीं भरा है भाई. Please, if you want the participant certificate, just go through and make one credit. बिजली कार्ड कितना है बिजली कार्ड कितना है हमारे पास ज़्यादा नहीं